गाइस, वेलकम टू यूट्यूब चैनल MTR। मैं हूं आपका दोस्त मैं राहुल। People change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good. आज हम बात करने वाले हैं मेरी हीरो डुएट के बारे में, जिनमें मुझे बारिश के टाइम में बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा था। आज हम उसी में से एक प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं। बारिश के मौसम में हमारा जो मोपेड है उसके फ्यूल टैंक के लीड में पानी चले जाने की वजह से उसके अंदर एक कंटिन्यू साउंड सुनाई देता है, जो हम बाइक राइड जब करते हैं उसके साथ साथ बढ़ते ही जाता है। जैसे कि आप लोगों ने देखा, ये एक आवाज़ है जो बाइक राइड के समय पानी की वजह से बढ़ते ही जाता है, जो आपको डर नहीं लगता है। इस साउंड को बंद करने के लिए आपको मोपेड का जो आगे का हिस्सा है इसको आपको ओपन करना पड़ेगा। इसको ओपन करने के लिए आपको 3 चीज़ निकालने हैं। ये पहला, ये दूसरा और फिर नीचे है, इसको आपको ओपन करना। And I'll be running, possessed by a low, low voodoo. Fired up like a wolf on a full moon. And we're stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding on. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word. आप लोग देख सकते हैं, हमने इसका आगे का हिस्सा निकाल दिया है। और आपको साउंड को बंद करने के लिए ये जो आप लोग डीपर देख रहे हैं, इसका जो पिन है इसको आपको अलग करना पड़ेगा। हमने पिन अलग कर दिया है। ये आए देखते हैं कि अभी साउंड आता है कि नहीं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, साउंड बंद हो चुका है। जैसे कि आप लोगों ने इस वीडियो में देखा, फ्यूल टैंक की इस प्रॉब्लम को आप कैसे इतनी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।